हेलो दोस्तों, ये देखो आज हमारे ट्रेनिंग का दूसरा दिन। सब तैयार होके बैठ रखे हैं मस्त होके, नाश्ता पानी खा के। ये देखो ये बच्चा, ये कैसे लेट रखा, ये गुस्सा हो रखा। ये हमारा रैन बसेरा, इधर हम रुके थे गर्ल्स हॉस्टल, और अब हम खा पी के अब हम जाएंगे आज की ट्रेनिंग। देखते हैं क्या सीखते हैं, है ना। सब ध्यान से सीखेंगे कि नहीं? नहीं नहीं, सीखेंगे तो ज़रूर, क्योंकि सीखने आ रखे हैं तो आनंद के साथ सीखेंगे, है ना। चलो ठीक है, फिर मिलते हैं बाद में। ओके बाय।